4 सवार। यहाँ पे मैग्नेट कनेक्ट होते ही यहाँ बुलेट से और ऊपर से हवा निकल रहा है। पंद्रह सेकंड के बाद ये डोर ओपन हो जाएगा। ये डोर ओपन हो गया, अंदर चले गए। से यहाँ से ओपन, तो ये डोर खुल गया। डोर जैसे ही बंद हुआ, बुलेट चालू हो गया है। फिर 15 सेकंड बाद ये वाला डोर ओपन हो जाएगा। ओपन हो गया है। ये है हमारा यार सवार। ये है हमारा हॉस्पिटल गेट। ये है हमारा दूसरा गेट। ऑटोमेटिक डोर क्लोजर के साथ। ये है हमारा तीसरा गेट।